भैया स्लाइम दे दो। ये ले 20 रुपए। और भाई ये देख स्लाइम। बढ़िया है गुल्लू भाई। आज मेरी कुत्ती का कोई ठिकाना नहीं। मम्मी ये देखो स्लाइम। गुल्लू बेटा इससे क्या होता है? अरे मम्मी इससे खेल सकते हैं, लो देखो। नहीं नहीं अभी खाना बनाना है। पापा ये देखो स्लाइम। अरे गुल्लू बेटा इससे क्या होता है? लो पापा हाथ में पकड़ो। ला दिखा। अरे वाह ये तो कमाल की चीज है। अरे यार प्यास लग गई। अरे जेली मजा आ गया। अरे मेरा स्लाइम कहाँ गया? क्या स्लाइम?